हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का फिर से एक नए ब्लॉग वीडियो में। आज हम हजारीबाग जन विकास केंद्र आए हुए थे कुछ काम से। काम हो जाने के बाद जब हम बाहर आए तो देखे बहुत ही सुंदर सुंदर पक्षी। समझ में तो नहीं आ रहा, कितना क्यूट क्यूट सा है। एक तो मुर्गी भी है। वाह, ये तो कहीं पार्क सब में भी देखने को मिलता है। दोस्तों, इसका नाम तो हम नहीं जानते हैं। अगर आप लोगों को पता होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जिस काम से हम लोग आए थे वो काम हो चुका था, तो हम लोग अभी वापस जा रहे हैं। शादी क्लास कहाँ करते थे? उधर वहाँ पे वो वाला बिल्डिंग में शादी क्लास हम लोग किए थे। अभी वीडियो स्टार्ट हो रहा है। अब हम लोग चलते हैं। आए थे जो काम से वो काम हो गया है। अब हम लोग घर की ओर निकलते हैं। तब तक ले बाय।